हे एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं अपने ऑफिस की ओपनिंग और देख सकते हैं यहाँ पे कितना कोहरा हो रहा है। थोड़ा सा काम रह गया है जिसकी वजह से हम लोग सुबह को 6 बजे अभी थोड़ा सा काम करने के लिए जा रहे हैं। क्योंकि 10 बजे हम लोग ओपनिंग करने वाले हैं और उससे पहले काम ख़त्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वजह से हम लोग सुबह 6 बजे निकल गए हैं अपने ऑफिस के लिए। ऑफिस है हमारा सेक्टर 3। जिसको भी विज़िट करना है, जिसको भी कोई काम है, कांटेक्ट कर सकता है। बैठने का स्पेस अच्छा है, आप आइए, साथ में मिलके बैठते हैं और काम को आगे बढ़ाते हैं।